हेलो गाइस, हम एक जगह ऐसी सर्विस करने आए थे, लेकिन यहाँ पे देखा तो कूलिंग कॉइल बहुत गंदी, आप देख सकते हो। ये आगे का भाग है और ये देखिए आप, पीछे का भी कूलिंग कॉइल बहुत ब्लॉक है। उस कारण हमको क्या इसको डिसमेल्टर सर्विस करना पड़ेगा। ठीक है गाइस, तो आप देख सकते हो कितना गंदा है। हमने इसी को उतार लिया। ये हमारा पंप लगा दिया है, वहाँ पे हम पूरा उसका कवर वगैरह वॉश करेंगे यहाँ पे, क्योंकि दुकान है तो थोड़ा साइड में लाना पड़ता है। फिर हमने इसका जो पीसीबी वगैरह है सब कुछ डिसमेंटल कर दिया है। फिर कूलिंग कोयल को अलग कर दिया है और आप देख सकते हो कि कितना गंदा है। ओह माय गॉड, कितना गंदा है। इतना गंदा फिर कहाँ से आता है। ये टाइम टू टाइम आप सर्विस करवाते रहिए। कूलिंग कोयल भी फुल गंदी है। अब इसको हम पहले एक बार ऐसे ही वॉश कर लेंगे कूलिंग कोयल को, फिर उसके बाद हम फोम अप्लाई करेंगे। जैसे ये अब हम फोम अप्लाई कर रहे हैं। ये फोम अप्लाई करने के बाद हम इसको 10 मिनट तक छोड़ रख देंगे वहाँ पे कि इसका जो भी हो अच्छे से सॉफ्ट होके कचरा निकल जाए। ठीक है, ओके। देखिए ऐसा इतना सारा हम फोम मारते हैं। ओके, फिर हम इसका अब ब्लोअर के इसको हम अच्छे तरीके से क्लीन कर लेते हैं। आप देख सकते हो कितना गंदा है। इसको हम अच्छे से पूरे ब्लोअर को इतना सारा जब क्लीन करेंगे जब तक इसका पूरी गंदगी ना निकल जाए। ओके, इसको धोने के बाद इसका क्या नज़ारा है। वाह कितना मस्त है। इतना क्लीन होना चाहिए इसी को। ये कूलिंग कॉइल भी आप देख सकते हो, उसको भी पूरा अच्छे से हमने वॉश कर दिया है। ठीक है, अब इसको हम फिट कर देंगे पूरे अच्छे से। इसका ये आउटडोर भी हमने वॉश कर दिया है और आउटडोर में भी देखिए अब कितना गंदा निकला है। ठीक है, अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। बाय।